फाइनाली आमे गूगल मैप रे सर्च करी करी पहुँची गलु होसा देवता वाटरफॉल रे जहाँकि कर्नाटक अवस्थित एवं आमे रहूबा जगह मतलब होनावर ठारू मात्र 50 किलोमीटर दूर रे अवस्थित है। तो जेहेतु वर्षा पाग थिला तो टिके फुल रेनकोट हेरका सब पिंधिकी आसलु देन एठिकार एमतिका परिवेश देखिकी चेंज कले बाबू एवं ये सब चेंज कले कारण बहुत क्राउड थिला एठी जेहेतु सैटरडे संडे रे तो सब जगह मैक्सिमम विजिटिंग प्लेस माने बहुत भीड़ थाए तो एठी भी टिके भीड़ थिला बट झरणाटा बहुत बड़ थिला जेहेतु तो एते भी असना ही नथिला चलिबो काफ़ी सफा सुतरा लगुला गछपत्र बहुत भरपूर एवं पानी मध्य बहुत सफा थिला। तो देखंतु बाबू तार फाइनल लुक रेडी फॉर बाथ एंड एंजॉय द वाटरफॉल। तो से तार स्विमिंग चश्मा सहित से पूरा रेडी है कि पूरा फुल एक्साइटेड अच्छी एवं ता पापा मध्य फुल रेडी। तो देन चलंतु देखिबा आगो को कौन कौन होचे।